बावल दिन लड़ाया है 8 लाख बाजी पे, बहुत अच्छा होके जीता है जी। ये दूसरा हमारा मुर्गा टेकर जी आज दूसरी दफ़ा जीत गया जी, बहुत अच्छे मुर्गे से लड़ा है और अच्छी बाजी पे जीता है जी। और स्पेशली हमारे खालिद भाई आए हैं दुबई से जी, हमारे मेहमान हैं और शौकीन भी हैं जी। और ये पहली बात है इनके आने पे ये मुर्गा जीता है, इनको बहुत बहुत मुबारक हो, खैर मुबारक है। और स्पेशली मुबारक है इकबाल खान पुन्नू खेल को, और जिधर जिधर हमारा पुन्नू खेल ग्रुप है, जितने हमारे फ्रेंड फैन सोशल मीडिया पे हैं, सबको बहुत बहुत मुबारक। पुन्नू खेल ग्रुप जिंदाबाद। चलो।